तो आप इस बात से रिलेट कर पाएंगे। आपने कई बार लोगों को देखा होगा कि आपको जब भी छींक आती है तो आपको लोग कोई ना कोई गॉड ब्लेस यू या ब्लेस यू ज़रूर बोलते हैं। तो उसके पीछे का रीज़न है, बहुत ही साइंटिफिक रीज़न है, क्योंकि उस टाइम पे आपको जो हार्ट है वो कुछ मिली सेकेंड्स के लिए स्टॉप हो जाता है। इट्स नॉट कम्प्लीटली स्टॉप, बट कुछ सेकेंड्स के लिए स्टॉप हो जाता है, या वो स्किप कर देता है वो मोमेंट, या वो जो हार्ट बीट होती है वो स्किप कर देता है। तो वो उस वजह से कहा जाता है। छींक को कभी भी रोकना नहीं चाहिए, उससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है आपकी बॉडी को। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा। और नेक्स्ट टाइम से कोई भी छींकता है तो आप, भगवान आपका भला करे, तो ज़रूर बोल दीजिएगा।